स्पेशली कड़कनाथ जो हमारी रंगीन वैरायटियाँ होती हैं उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा ध्यान है। तो आपको इनका मैं पूरा फार्म भी दिखाऊंगा। तो आप यहाँ मेरे पीछे देख सकते हैं, इनके लगभग 3 शेड हैं। तीनों शेडों में मैं घुमाऊंगा, आपको इनकी जो वैरायटीज़ है वो भी दिखाएंगे। तो हम पहले शेड के अंदर जा रहे हैं और मैं ही कैमरा पकड़ लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है सर का फार्म और इधर सर ने फीड स्टोर कर रखी है और सर का ये पानी का मैनेजमेंट और फीड मैनेजमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं। और उधर हमारे सर दोनों भाई मिलके इस काम को करते हैं और उनके लिए काफ़ी अच्छा बिजनेस साबित हुआ है या नहीं हुआ है तो उन्हीं से हम जानेंगे। तो सर जी सबसे पहले तो आपको दोनों भाइयों को नमस्कार सर। नमस्कार जी। पहले तो सर आप अपने बारे में थोड़ा सा हमें बता दें, आप ये कब से कर रहे हैं और अपना नाम पता बताएं। ऐसा है जी, मेरा नाम है सतीश कुमार उर्फ मिंटू। ठीक है जी। कुरुक्षेत्र गांव दनानी जी। मैं ये काम 2002 से कर रहा हूँ जी। पहले मैं बेरोजगार था जी, बिल्कुल भी। मैंने ये 500 बर्ड से शुरू किया था जी, मकान की छत पे। थोड़े दिन वहाँ पर 2-3 साल रखा जी। ब्रॉयलर से शुरू किया था या इसी से शुरू पहले ब्रॉयलर किया था जी। ब्रॉयलर में तो मेरा बहुत नुकसान हो गया, तो उसमें रेट नहीं अच्छे मिले जी, प्राइस अच्छे नहीं थे। अच्छा। तो उसके बाद फिर मैंने देसी मुर्गी का काम किया जी। इसमें मेरे को बहुत अच्छा बच रहा है जी। उसके बाद फिर मैंने किराए पे रखा जी 2 साल, 3-4 साल फार्म में। फिर ये जगह मोल लेके जी मैंने 3 साइड अपने बनाए हैं जी। आज मैं 8-9 हज़ार बर्ड डालता हूँ जी 20-25 दिन के डिफरेंस में जी। तो सर यानी कि आपने पहले अपने घर से शुरुआत की, फिर आपने किराए पे लिया, जी। फिर आपने अब ये अपना डाला अपना 4-5 साल से अपने 3 फार्म बनाए हैं जी। तो काम बहुत अच्छा चल रहा है जी। बहुत अच्छी रोजी रोटी मिलती है जी इससे। काफी लंबा एक्सपीरियंस हो चुका है जी। मैं 20 साल से इसमें जुड़े हूँ जी इस काम से जी। और भी बहुत 5-6 बंदों के मैंने अपने नज़दीकी बंदों के यही काम करवाए हैं, उनको बर्ड दिए हैं, दिलवाए हैं। और मार्केटिंग भी मैं ही करता हूँ लगभग उनकी। तो यहाँ से बहुत किसान भाई माल, मुर्गा, बच्चा, चिक्स जो भी उनको चाहिए सब अवेलेबल है। सर आप मुझे ये बताएं सबसे पहले तो, ये सर काम कुछ बंदे कहते हैं अभी ये प्रॉफिट का नहीं रहा, तो आप सर हमारे व्यूअर्स को बताएं कि क्या ये सच में काम प्रॉफिट का है या नहीं है। ना बिल्कुल एकदम गारंटी के साथ प्रॉफिट का है, जिसका मार्केट में रेट अच्छे मिल जाते हैं जी। देसी चिक्स के देसी। हाँ जी। ब्रॉयलर में तो बीमारियां सब बहुत आती हैं, बहुत बीमारियां। ब्रॉयलर में और इसमें क्या डिफरेंस है, इसके बारे में सर आप थोड़ा सा बता दें हमें। ऐसा है जी, ब्रॉयलर में जो बीमारी आती है ना, तो फार्म साफ हो जाता है जी बिल्कुल। ठीक है। फार्मर बेचारा मारा जाता है। इसमें शक्ति है, सहन शक्ति है जी, काफी सहन शक्ति है। हाँ जी, सहन शक्ति है जी, सहन शक्ति इसमें ज्यादा है। हाँ जी, हाँ जी। तो सर इसका प्राइस भी ज्यादा मिलता है ब्रॉयलर से। हाँ जी, हाँ जी, उससे 1.5 गुना है जी। ब्रॉयलर का तो 60-70 रुपए, 80 रुपए तक हो जाता है। ब्रॉयलर का जो रेट है ना, जो मंडी देगी ना जी, हाँ, तो यहाँ पे हमारा अपना रेट होता है। यानी कि आपका अपना माल है और अपना रेट है जी। ठीक है। तो सर आपने जैसे इसमें काफी तरक्की की है सर। हाँ जी, हाँ जी। तो सर आज के समय में सर आपको किससे कितना प्रॉफिट हो जाता है, इसके बारे में थोड़ा सा हमें बताएं। ऐसा है जी, ये पर बर्ड 50 से लेकर 60 रुपए हमारे को मिल जाता है जी। हाँ जी। 2.5 से 3 महीने में 70-75-80 दिन तक मिल जाते हैं जी। 3-3 हज़ार के हम 3 फ्लॉक डालते हैं जी 20-20 दिन के डिफरेंस में। ठीक है। तो सदाबहार हमारे पास 24 घंटे ये चिक्स और ये बड़ा मुर्गा 24 घंटे तैयार रहता है। बहुत किसान भाई लेके जाते हैं और उनका भी काम अच्छा चल रहा है जी। कोई अंडे के लेके, एक अंडे के लिए लेके गया जी, अंडा उसकी मुर्गी सारी अंडा दे रही है जी आज की डेट में। वो मतलब कि आपसे चिक्स लेके गया था। वो अंडे सेल करता है। अंडे में सर कितना प्रॉफिट है आप बता सकते हैं? अंडे में काफी प्रॉफिट है, जिसका थोक का रेट 15 रुपए से लेकर 20 रुपए तक का है जी, एक अंडे का रेट। इस चिक्स का सर? हाँ जी, हाँ जी, देसी वाले अंडे का जी। ठीक है। हाँ जी। तो टोटल आप सर कितने का इनकम हो जाती है साल की, कुछ इसके बारे में बता सकते हैं आप सर? ऐसा है जी, 70,000 रुपए के लगभग एक महीने की एवरेज आप लगाओ। बीच में अगर ना डालें तो दूसरी बात है। वैसे हम तो लगातार चल रहे हैं जी, 3 साइड है हमारे पास। ठीक है। हर 20-25 दिन बाद डिफरेंस के चिक्स डालते रहते हैं जी। ठीक है जी। हाँ जी। सर आजकल जैसे कह रहे हैं फीड का रेट हाई हो गया है, इस कारण थोड़े से प्रॉफिट कम हुए हैं। हाँ जी। तो सर इसके बारे में क्या विचार है सर आपका? इसके बारे में ये है जी, हम इसमें थोड़ा जब ये मैच्योर हो जाएगा मुर्गा, उसमें थोड़ा बाजरा वगैरह फीड में या मक्की डाल देंगे जी। तो उसकी थोड़ी सी उसको हमारे को फायदा हो जाएगा जी उससे। जिससे यानी कॉस्ट कम कर लेंगे आप? कॉस्ट कम हो जाएगी, थोड़ा मक्की का रेट कम है और ये फीड तो 35-36 रुपए किलो पड़ती है जी। यानी कि आप मक्की मिक्स करोगे, बाजरा मिक्स करोगे? बाजरा मिक्स कर लेंगे तो वही रेट पड़ जाएगी जो पहले रेट था जी। ठीक है, ठीक है। तो सर मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ, ये क्या चीज़ है सर, इसके बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं आप हमें। ये बुखारी बोलते हैं जी। ये सर्दियों में लगती है जी, ये सर्दियों में काम आती है। बच्चे, छोटा बच्चा जलता है ना चिक्स, हाँ जी, ये बुखारी लगाते हैं, उससे हीट बनती है जी। एक ये बुखारी है, एक उधर रखी है। हाँ जी, 2 बुखारियां लगानी, 2 बुखारियां 3 बुखारियां लगानी पड़ती हैं।
ठीक है। हाँ जी, हाँ जी। यानी कि ये सर्दी में थोड़ा टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए आप लगाते हैं। गर्मियों में कोई सर मैं जानना चाहता हूँ जो आपकी ये ब्रेड है, इसको सर गर्मी सर्दी का कितनी प्रॉब्लम आती है आपको? सर्दी में कैसे मैनेजमेंट करते हैं और गर्मी में कैसे मैनेजमेंट करते ऐसा है जी, सर्दी में ये बुखारियां चला देते हैं जी, सुबह एक चला दी, शाम को दूसरी जी। ये लगभग 15 से 20 दिन तक लगभग चलानी पड़ती है। 24 घंटे चलेगी। हाँ जी, 24 घंटे 15-20 दिन। उसके बाद बर्ड अपनी गर्मी हो जाती है जी उनकी, तो ऑटोमेटिक हीट हो जाती है, फिर ये बुखारी बंद कर देते हैं जी। तो इसके अंदर बर्ड के अंदर सर्दी और गर्मी दोनों को सहन शक्ति है जी, सहने की। सहलेगा, यानी गर्मी सर्दी में कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं ज्यादा आती। प्रॉब्लम नहीं है, ब्रॉयलर से बेहतर है जी। यानी कि ब्रेलर वाला अगर सिस्टम आज के समय में फेल मार रहे हैं तो ये कामयाब है। बिल्कुल 100% कामयाब है जी। चाहे इसको 200 बर्ड से शुरू करो, ऊपर जितना मर्जी ले जाओ धीरे धीरे। बेरोजगार युवा हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छा काम है ये। तो सर मैं एक बात आपसे जानना चाहता हूँ, बहुत बेरोजगार युवा है सर, वो सर ये काम भी हर काम देखते हैं वो यूट्यूब पे इंटरनेट पे, हम ये काम कर लें वो काम कर लें, तो सर आप बताएं भी कैसे इस बिजनेस को स्टार्ट करके आम किसान या बेरोजगार भाई हमारा कामयाब हो सकता है? ऐसा है जी, हमारे से संपर्क करे, हम उसको बर्ड भी देंगे, छोटा चिक्स चाहिए छोटा चिक्स देंगे जी, और उसकी पूरी सहायता करेंगे जी, मार्केटिंग की भी और सेल परचेज की भी, दोनों की जी। मैं गारंटी देता हूँ अगर 200 से भी शुरू किया तो कामयाब होगा, बेरोजगारी भी दूर होगी। ऐसा है कच्चा माल दे के पक्का भी उठा सकते हैं हम उन्हीं से। ठीक है, माल दे के ना यहाँ से चिक्स दे देंगे, जब बड़ा हो जाएगा उनसे खुद खरीद लेंगे हम। ठीक ये है। भी है हमारे पास। और सर एक बात और बताएं, आपके पास तो सर शेड है, हर नॉर्मल किसान के पास सर शेड भी नहीं है, आपको ही पता है माली हालत क्या है, तो सर इसको हम नॉर्मली अपने घर बागन से, जैसे आप बोल रहे थे कि मैं तो अपने इसको घर से स्टार्ट किया था अपने छत के ऊपर से, तो वैसे भी इसको स्टार्ट कर सकते हैं? बिल्कुल अपने घर के आंगन में इसको छोड़ सकते हैं जी, सुबह दिन में छोड़ दो, रात को इनके लिए पिंजरा वगैरह कुछ भी पशु बाड़े में भी चल जाएगा, जैसे पशु का बाड़ा होता है कोई खाली हो गया। ठीक है, हाँ जी, उसमें भी जो सर मेरे किसान है बहुत सारे डेयरी फार्मर भी हैं, वो डेयरी फार्म में भी इसको रख सकते हैं सर? बिल्कुल रख सकते हैं, रखे हुए हैं जी हमारे यार। अगर आप खुले में रखेंगे ना इसको, खुले में तो खर्चा नहीं आएगा। खर्चा कैसे नहीं आएगा सर? खर्चा ये बाहर चुकेगा, दाना पाना जो भी है इसको बाहर से मिल जाएगा। ठीक है, जैसे पशुओं को चिचड़ वगैरह लगते हैं वो खा लेगा, पशुओं का दाना खा लेगा, उसका ज्यादा मिलेगा जी, 200 कीड़ा मकोड़ा जो भी है बिल्कुल। यानी कि अगर हम इसको देसी तरीके से तैयार करें तो उसका प्राइस भी ज्यादा मिलेगा। 200 रुपए 170 से लेकर 200 रुपए पर केजी मिल जाएगा जी। ठीक है, तो सर उसमें कितने दिन में तैयार हो जाता है? और जैसे आप फीड डाल के तैयार करते हो तो उसमें कितने दिन में? जी फीड में तो तैयार होगा जी, ये 65 से 75 से 80 दिन। उसमें थोड़ा लेट होएगा, उसमें 1 महीना शायद लेट होएगा, 3-3.5 महीने में जी। ठीक है, तो खर्चा यानी खर्चा नहीं आएगा, उसका पूरा का पूरा खर्चा कम हो जाएगा बहुत। यानी कि किसान को चाहिए कि वो देसी तरीके से अपने फार्म में ही रखे, उसको तैयार करे, धीरे धीरे से सीखे, प्रॉफिट कमाए, फिर आगे बढ़ाता जाए। घर की जो जुटन है वो घेर दो, और बरसीन वगैरह है जो किसानों की वो डाल दो, उसमें भी चल जाएगा जी। साग सब्जी जो मर्जी डाल दो इसके पास, यानी कि वेस्ट डाल के भी हम इसको तैयार कर सकते हैं बढ़िया आराम से। जी। तो दोस्तों आपको पास से थोड़ा ब्रीड दिखा देता हूँ। क्या नाम है सर इस ब्रीड का? इसका डबल एफजी क्रॉस ब्रीड, जो कि हम आपको एक पहली वीडियो में भी दिखा चुके हैं। तो सर इस ब्रीड को आप कैसे तैयार करते हैं? स्टार्टिंग से थोड़ा सा बताएं, इसका बच्चा कहाँ से लेके आते हैं आप? ये ऐसा है जिसका बच्चा करनाल, इधर दिल्ली, गुड़गांव, चंडीगढ़ से मिल जाता है जी। 1 दिन का चिक्स हमारे पास आता है जी। ठीक है, तो जी 1 दिन के चिक्स को हम ये छिलका डालते हैं जी, पहले 2-3 इंच चावल की भूसी, ठीक है, तो उसके ऊपर अखबार वगैरह ही बिछा देते हैं। हाँ तो उसके बाद फिर इसकी ये फीड और वैक्सीन वगैरह चलती है जी। ठीक है, तो कितने दिन में सर ये तैयार हो जाता है आपका? ये 70 से 75 दिन में 2200-2100 ग्राम का एवरेज आ जाती है जी। सर आजकल चिक्स का रेट क्या चल रहा है जी 2019 में? ये 2019 में जी रेट इसका बढ़ गया, पहले 17-18 रुपए का था, आज की डेट में इसका रेट 25 रुपए से लेकर 28 रुपए तक है जी। 25 रुपए से 28 रुपए तो हमारी चिक्स की इन्वेस्टमेंट है जी। हाँ जी। उसके बाद सर फीड क्या कितना खर्चा पड़ जाता है इसको तैयार करने में? फीड का खर्चा जी अभी बहुत ज्यादा हो गया जी। पहले जो एक बैग 50 किलो का हमारे को 1350-1400 रुपए में मिल जाता था, आज उसका रेट जी 1700-1750 रुपए तक पहुंच गया है जी। फीड का रेट काफी बढ़ चुका है जी। ठीक है, फीड का रेट बढ़ चुका है, लेकिन फिर भी सर ये कितने केजी फीड खा के आपका तैयार हो जाता है लगभग? ये लगभग 5 किलो फीड के लगभग खाता है जी, उसमें 2 किलो 2200 ग्राम तक हो जाता है। सर के हम दूसरे फार्म में चलेंगे जिसमें इन्होंने कड़कनाथ भी रखा हुआ है और ब्रीड भी रखी हुई है, तो सर आप हमें दूसरा फार्म भी आपका दिखाएं। ठीक है जी, चलो दिखाते हैं जी। ये फीड का कमरा है जी हमारा, गोदाम। ये फीड का रूम बनाया हुआ है सर आपने इनके बीच में ही? हाँ जी। यही है आपका पानी का सिस्टम है आपका यहीं पे? हाँ जी, ऊपर ये दोनों टंकी है, अंदर फार्म में जनरेटर भी है जी, सब कुछ यहीं पे है।
ये आपका मेन गोडाउन है, यहाँ से आप कंट्रोल करते हो सारा काम। हाँ जी, हाँ जी। तो सर आप मुझे बता रहे थे कि आप इनको अब खुला भी रखेंगे, इसका क्या रीज़न है? हाँ जी, ये अभी खेत इसमें गन्ना था जी, हमने खाली करवा दिया जी खेत। इसमें जाली लगाकर पूरा 2 महीने इसको दिन में सारा दिन खुला छोड़ देंगे जी। प्योर देसी ब्रीड तैयार करेंगे जी, एकदम देसी तरीके तैयार करोगे आप? देसी तरीके से। उसमें इसके जाली लगेगी जी, फीड की 8 cost फुट जो है वो कम 8 हो फुट जाएगी। ऊंचाई की जाली लगेगी। 8 फीट ऊंची आप जाली लगा दोगे, जी, जी, जी। जिससे सर उसमें कोई न्योल सांप वगैरह की चिंता रहेगी? नहीं जी, नहीं जी, ऐसा कुछ नहीं होगा जी, उसके जाली में हो जाएगा। इसके हमारी फीड की कॉस्ट जो है, हमको रेट भी फिर ज्यादा प्रॉफिट होगा जी उससे। बाहर एक तो आपका जो आपका चिक्स है वो महंगे रेट पे बिकेगा और आपको लागत भी थोड़ी कम आएगी लागत भी कम आएगी, और उस पे बर्ड पे शाइनिंग भी ज्यादा आती है जी बाहर खुला फिरने में। ठीक है। हाँ जी, बिल्कुल चमक आएगी उन पे पूरी एकदम, और उसका प्राइस भी अच्छा मिलेगा जी। फिर खर्चा भी कम होगा हमारा इसमें। तो दोस्तों आप घबराएं ना कि आपके पास शेड हो, तो सर के पास शेड है। सर तो आप अब खुले में आ रहे हाँ हैं, जी, तो हाँ जी। शेड बनाने की इतनी चिंता ना करें। तो आप ऐसे खुले में 4 दीवारी में भी आप इसको रख सकते हैं। तो सर आप हमें कड़कनाथ दिखाएं अब अपना। ठीक है जी। तो दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हैं, ये है सर के कड़कनाथ मुर्गे। इसके आपने काफ़ी फेमस हुए हैं ये। तो सर इनके बारे में आप हमें थोड़ा सा बता दें कि आप देसी मुर्गी पालन तो कर रहे थे, लेकिन कड़कनाथ पे कैसे आ गए? ऐसा है जी, ये कड़कनाथ का ये बहुत प्रचलित ब्रीड है जी। अभी 2 साल से मार्केट में अवेलेबल हुई है जी। ये हमने 200-300 बर्ड मंगाया था जी, हाँ। एमपी से। ये फिर एमपी से पंजाब आया, पंजाब से यहाँ मंगाया जी। ठीक ये है। 200 ग्राम का चिक्स हमने जी लगभग 300-350 रुपए पर बर्ड मिला था जी। ठीक है। तो हमने इसमें से अब ये 1200-1300 ग्राम की एवरेज का माल है जी, 1300-1400 रुपए बर्ड के हिसाब से सेल कर दिया जी। ठीक तो ये है। थोड़े रखे हैं, इसके लिए आगे ब्रीड तैयार करेंगे। अंडा पे आ जाएगी ये मुर्गी अगले 20 दिन तक। हाँ जी। तो अगले साल ये मार्केट में पूरी खुली धड़ाके से। इसका अंडा भी जो है ना 90 रुपए का है जी एक। हाँ जी, ठीक है। अंडे का प्राइस बहुत हाई है इसका। हाँ जी, हाँ हाँ जी। जी। इसका सभी चीज़ों का प्राइस हाई है। तो इसमें दोस्त प्रोटीन बहुत है जी अंडे में, ठीक बहुत है। ज्यादा प्रोटीन है, वसा कम है। ठीक है। तो सर आप किसानों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं किसान भाइयों को मैसेज देना चाहता हूँ कि इस माल को बिल्कुल बेझिझक अपने घर में या फार्म में डाल सकते हैं। किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, और प्रॉफिट का सौदा है जी। जो भी बेरोजगार है जी उसके लिए तो बहुत ही अच्छा है, ये बहुत अच्छा अगर बिजनेस कोई है। दिक्कत है तो हमारे से संपर्क करें, हम उसको सब सेल परचेज दोनों का ही काम बतला देंगे और जी। थोड़ी पूंजी में काम चल जाएगा, ज्यादा पूंजी की जरूरत नहीं है इसमें। 200 से शुरू करो, 400 से, 500 से, जितनी अपने में गुंजाइश है उससे शुरू कर लो। सर तो सर अपना कॉन्टैक्ट नंबर और पता एक बार जरूर बताएं, ताकि कोई किसान आपसे मदद लेना चाहता हो या बर्ड्स खरीदना चाहता हो तो इसके लिए आप अवेलेबल जरूर कराएं आप जी हमें। जी, मेरा नाम है जरनैल सिंह, मोबाइल नंबर है 88 160 66 211। और सर आप अपना भी आप एक बार नंबर दें। मेरा नाम है जी सतीश कुमार उर्फ मिंटू। मोबाइल नंबर है 99 920 31 003। तो उम्मीद है किसान भाइयों आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर जरूर करें। और इस वीडियो में लाइक्स का टारगेट रख रहा हूं 10,000। अगर आप इसको पार करते हैं तो आपकी जैसी डिमांड आएगी वैसी वैसी वीडियोस हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लें, क्योंकि किसान हितैषी वीडियो हम लेके आती रहती हैं। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में।